डॉल्फिन समुद्र का एक बहुत ही बुद्धिमान और समझदार जीव है जो अपनी चतुराई और मिलनसार स्वभाव के लिए प्रसिद्ध है। डॉल्फिन एक दूसरे से बात करने के लिए विशेष ध्वनियों का उपयोग करती है और हर डॉल्फिन की अपनी अलग पहचान वाली सीटी होती है। जब एक डॉल्फिन दूसरी को बुलाती है तो वह अपनी खास आवाज का उपयोग करती है जो उसके नाम की तरह काम करती है। डॉल्फिन समूह में रहती हैं, एक दूसरे के साथ खेलती हैं और बहुत सामाजिक तथा सहयोगी जीव होती हैं। डॉल्फिन का दिमाग बहुत विकसित होता है। यह नई चीजें जल्दी सीखती है और समस्याओं को हल करने में सक्षम होती है। डॉल्फिन प्रकृति का एक अद्भुत जीव है जो हमें समझदारी और सहयोग का संदेश देता है।